أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين والصلاة والسلام على كل الأنبياء والرسل وأصحابهم وأهل بيتهم اجمعین. حضرت موسیٰ علیہ السلام کی سیرت ہم پڑھ رہے تھے اور پڑھ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ اس میں حق بات کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. ابھی تین لیسنز ہمارے ہو چکے ہیں, آج فورتھ لیسن ہے انشاءاللہ. سب سے پہلا ایک ریوائنڈ کر لیتے ہیں. سب سے پہلے ہم نے یہ سمجھا تھا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے لاڈلے نبی تھے, اللہ کا ایک خصوصی معاملہ ان کے ساتھ, ایک پیار والا معاملہ تھا, اور اللہ تعالیٰ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی لاڈ پیار ضد بھی کر لیتے تھے. اور یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ انہوں نے خواہش ظاہر کی کہ یا اللہ میں نے تجھے دیکھنا ہے, تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لن ترونی, تم مجھے نہیں دیکھ سکتے. لیکن جیسے کسی لاڈلے کسی پیارے کی آپ ضد ریجیکٹ نہیں کرنا چاہتے, تو اللہ تعالیٰ نے ان کی ضد ریجیکٹ نہیں کی بلکہ بڑے پیار سے انہیں کہا کہ تم مجھے دیکھ تو نہیں سکتے, لیکن ایسا کرو کہ اس پہاڑ کی طرف دیکھو, اگر یہ اپنی جگہ پر قائم رہا تو تم مجھے دیکھ پاؤ گے. تو پھر اللہ تعالیٰ نے اس پہاڑ پہ اپنی ایک تجلی ظاہر کی, تو وہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہو گیا. تو یعنی کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی پھر وخر موسیٰ سائقہ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے. تو پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تقدیس بیان کی, اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی, اور ریئلائز کیا کہ اللہ تعالیٰ کو ہم اس دنیا میں نہیں دیکھ سکتے. یہ والا لیسن جو ہے, چلیں بات ہو ہی گئی ہے, تو یہ والا لیسن ہمارے زور میں کیسے امپلیمنٹ ہوتا ہے؟ اس امت کے آخر میں چھوٹی نشانیاں جب قیامت کی مکمل ہو جائیں گی, پھر علامات کبریٰ کا ظہور ہوگا, اور علامات کبریٰ میں ہے کہ امام مہدی کا ظہور, پھر دجال کا خروج, پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان سے واپس تشریف لانا, اور پھر یاجوج ماجوج کا نکلنا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں عیسائیوں کا کیا کانسیپٹ ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, وہ نعوذ باللہ اللہ کا بیٹا ان کو قرار دیتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے سورہ کہف کے شروع میں فرمایا, کبرت کلمۃ تخرج من افواہم, شروع میں بتایا, ٹھیک ہے کہ یہ نعوذ باللہ ایسے ہے جیسے اللہ کو گالی دے رہے ہیں. تو مفہوم اس کا یہ بنتا ہے کہ بہت ہی بڑی بات کرتے ہیں, بہت ہی بڑا بکواس کرتے ہیں. تو آخر میں اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ سورۃ الکہف کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ تم وہ آخری آیت کیا ہے کہ قل لو کان البحر مداد, یہ سیکنڈ لاسٹ ہے, قل لو کان البحر مداد لکلمات ربی لنفد البحر قبل ان تنفد کلمات ربی ولو جئنا بمثله مددا قل انما انا بشر مثلکم یوحا الی انما الہکم الہ واحد فمن کان یرجو لقاء ربه فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربه احدا. آخر میں کیا فرمایا کہ فمن کانا یرجو لقاء ربہی, کہ جو اپنے رب سے ملاقات کرنا چاہتا ہے, فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, کہ وہ نیک عمل کرے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائے. شروع سے لے کر آخر تک دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ایک بریکٹ کلوز کیا کہ اوپن میں کیا کہا کہ حضرت, جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے بیٹا جنا, نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ, اللہ نے ایسی کوئی بات نہیں, اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے, وہ لوگ ایسی ہے جیسے اللہ تعالیٰ کو گالی دے رہے ہیں. اور آخر میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ تم اگر اللہ سے ملاقات کرنا چاہتے ہو تو نیک عمل کرو. اور سورہ کہف ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ فتنہ دجال سے نجات. احادیث میں آیا ہے کہ جو جمعے والے دن سورۃ الکہف پڑھے گا وہ
फितने दज्जाल से महफूज रहेगा उस हफ़्ते के दौरान में, और हर तरह के फितनों से महफूज रहेगा। और पहला रुकू जो याद करेगा वो भी फितने दज्जाल से महफूज रहेगा, पहली 10 आयात और कुछ रवायात में आखिरी 10 आयात का भी आया है, ठीक है। तो इसमें क्या बात हो रही है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कॉन्सेप्ट है ईसाइयों का कि वो अल्लाह के बेटे हैं, और उनमें से भी कई वो मानते हैं कि वो ज़मीन पर आएंगे, ठीक है। वो यहूदी जिस मौसिया का इंतज़ार कर रहे हैं नऊज़ुबिल्लाह, वो भी उसको यानी ईसाई जो हैं वो मसीहा समझते हैं, और वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को समझते हैं नऊज़ुबिल्लाह अल्लाह का बेटा समझते हैं। ये कॉन्सेप्ट गड़मड़ हो गए हैं यहूदियों के भी ईसाइयों के भी, कि वो बेसिकली खुदाई का दावा, जब वो यानी दज्जाल खुदाई का दावा करेगा, समझ आ रही है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को वो अल्लाह का बेटा समझते हैं, लेकिन उस कॉन्सेप्ट के ऊपर दज्जाल खुदाई का दावा करेगा कि वो जिसको तुम अल्लाह का बेटा समझते थे या खुदा समझते थे वो आ गए होंगे, ठीक। लेकिन दरअसल बात क्या है कि अल्लाह ताला ने यहाँ पर जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ मामला किया, यही हमारे लिए भी एग्जांपल है। जो जैसे मैंने बताया था ना कि हदीस शरीफ में आता है कि ऐसे एक जैसा मामला होगा कि जैसे जूती के दो पांव एक दूसरे से मुशाबा होते हैं, तो उनके साथ मामला क्या हुआ कि उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को नऊज़ु बिल्लाह अल्लाह का बेटा करार दे दिया और उनको खुदा समझने लगे। तो इस उम्मत में आखिर में दज्जाल ज़ाहिर होगा जो ये दावा करेगा कि मैं खुदा हूँ नऊज़ु बिल्लाह। तो यहाँ पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के इससे हमें बिल्कुल वाज़े हो जाता है कि जब उन्होंने ये ख्वाहिश ज़ाहिर की कि अल्लाह मैंने तुझे देखना है, तो अल्लाह ताला ने क्या कहा, कौला लन तरानी, कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि ऐ मूसा तू मुझे नहीं देख सकता। और फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इतने लाडले थे, उसके बावजूद अल्लाह ताला ने जब तजल्ली ज़ाहिर की तो पहाड़ रेजा रेजा हो गया, यानी इस चीज़ का कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि आप अल्लाह ताला को अपने खुदा को इस दुनिया में जीते जी देख सकें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूलल्लाह आपने मेराज के दिन में मेराज की रात में अल्लाह ताला को क्या देखा था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं उसे कैसे देख सकता हूँ, वो तो नूर ही नूर है, ठीक है। तो ये बिल्कुल क्लियर हो जाना चाहिए कि अल्लाह को हम जीते जी अपनी आँखों से नहीं देख सकते। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की एग्जांपल से भी हमें पता चलता है, मेराज के वाक़े में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खुद बयान फरमाया कि मैंने अल्लाह को नहीं देखा, बल्कि फिर दूसरी जगह पर फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि मैंने दिल से देखा था, दिल से फील किया था, आँखों से उस तरह एक फॉर्म में अल्लाह ताला को नहीं देखा। तो दूसरी उनकी लाडलेपन वाली क्या बात थी, एक तो हो गई, दूसरी बड़ी हाँ मौत के फरिश्ते हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम जब उनके पास आए उनकी रूह कब्ज़ करने के लिए, तो उन्होंने उनको मार के उनकी आँख ही फोड़ दी, ये हम पहले पढ़ चुके हैं। अच्छा, तो अच्छा, और अभी तक जो हम चीज़ें डिस्कस कर चुके हैं पढ़ चुके हैं उसमें ये चीज़ भी है कि बनी इसराइल क्योंकि इंतहाई मज़लूम हो चुके थे, इस कदर मज़लूम हो चुके थे कि उनके बच्चों को, बॉयज़ को, लड़कों को पैदा होते ही वो लोग ज़बह कर देते थे फिरौन के लोग। तो अब जो मज़लूम होता है उसके लिए निकलने का कोई रास्ता नहीं होता, लेकिन अल्लाह ताला ने क्या कॉन्सेप्ट बताया, अल्लाह ताला ने कॉन्सेप्ट बताया सब्र करने का मामला। जब उन्होंने सब्र किया, हमने ये सारा पढ़ा था कि जो लोग ये अल्लाह पे ईमान लाएंगे उनको अल्लाह ताला ज़रूर आजमाएगा, और जब आजमाएगा तो कैसे आजमाएगा, खौफ से, भूख से, माल के नुकसान से, जान के नुकसान से, और रिजल्ट्स के समरात के नुकसान से। वो बशर सबरी, लेकिन जो सब्र करेगा उनके लिए खुशखबरी है। वला ताहिनु वला तहज़नु वअंतुमुल आलाउन, और अगर ईमान पे कायम रहोगे तो तुम ही सक्सेसफुल होगे, चाहे जितना भी वक्त गुजर जाए, जितनी भी मुश्किल हो जाए। तो उनके साथ भी यही मामला हुआ कि अल्लाह ताला ने उनको क्या कहा, सूरतुल आराफ़ की आयत नंबर 137 के बिमा सबरू, अल्लाह ताला ने यह फ़ैसला कर लिया, अल्लाह ताला ने उन्हें ज़मीन का वारिस बना दिया। क्यों बना दिया, इसलिए कि ये आयत थोड़ी सी पढ़ लेते हैं, 3 हाँ, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, वअवरसनल क़ौम अल्लज़ीन कानू युस्तज़अफून मशारिक़ल अर्ध व मग़ारिबहा अल्लती बारकना फ़ीहा, कि जो ज़ईफ़ हो चुके थे, मज़लूम हो चुके थे, दबा दिए गए थे, इस कदर मज़लूम, इमेजिन करें, यहाँ तो देखें ना
बहुत मजलूमियत है, सब कुछ है, लेकिन एक जो जो एक सफ़ेद पोश आदमी, इज्जतदार आदमी, उसको कोई थप्पड़ लगा दे तो कितनी इंसल्ट की बात है, और इस कदर के उसकी औलाद उससे छीन ली जाए, कोई इमेजिन कर सकता है? और छीन ही ना ली जाए बल्कि छीन के ज़बा कर दी जाए पैदा होते ही, और फिर एक की नहीं, दो की नहीं, पूरी कौम की मज़लूमियत का आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, ज़िल्लत का अंदाज़ा लगा सकते हैं? उसमें कोई चांस, कोई सरकमस्टेंसेस नहीं थे, ना उनके पास रिसोर्स थे, ना उनके पास पैसा था, ना दौलत थी, मज़लूम गुलाम थे। और वो फिरौन इस कदर ताकतवर के, उन उसका जो टॉप कॉन्ट्रैक्टर था कौन था, क्या नाम था, कारून, उसके ख़जाने इतने हो गए थे सिर्फ उनके काम कर करके कि वो उसकी चाबियाँ ही कई कई ऊँटों पर, काफ़िलों पर उसके ख़जानों की कुंजियाँ जो हैं वो ले जाई जाती थी। तो इतना पावर डिफरेंस था, तो कोई चांस नहीं था निकलने का। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है कि हमने फिर फैसला किया कि जो ज़ईफ़ हो चुके हैं, मज़लूम हैं, दबे हुए हैं, कोई चांस नहीं है निकलने का, तो फिर सब बादशाहों का बादशाह, और तो कोई बादशाह होता ही नहीं है ना, झूठे बादशाह होते हैं, बादशाह तो सिर्फ़ एक है। उसने फैसला किया कि जो मज़लूम है उसको हम क्या कर दें। फिरौन के पास कितनी सल्तनत थी, सिर्फ मिस्र की थी, एक छोटा सा इलाका था, एक मुल्क था। तो अल्लाह ताला ने क्या फ़ैसला किया, वह अवरसनल कौम अल्लदीना कानु यस्तज़ाफून मशारिक़ अल-अर्ज़ व मग़ारिबहा अल्लती बारकना फ़ीहा, हमने मशरिक़ व मग़रिब, दोनों मशरिक़ और दोनों मग़रिब, यानी होल ग्लोब, हमने वो भी कॉन्सेप्ट समझा था कि दोनों मशरिक़ और दोनों मग़रिब से क्या मुराद है, होल ग्लोब का अल्लाह ताला ने उन्हें वारिस बना दिया। खाली यही नहीं किया, अल्लती बारकना फ़ीहा, फिर बरकत भी दी, बरकतों वाली उन्हें सल्तनत दे दी। और ये उसी वक्त नहीं हुआ था, उस टाइम तो ये ट्रैवल, ये जर्नी उनकी स्टार्ट हुई थी, ये जाके मशारिक अल-अर्ज़ और मग़ारिब अल-अर्ज़, कब उन्हें सल्तनत मिली थी, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर में। और आखिर में अल्लाह ताला ने फरमाया वतम्मत कलिमतु रब्बिकल हुस्ना अला बनी इसराइल, और जो बनी इसराइल के साथ अल्लाह ताला ने अच्छा वादा किया था, ने एक बात रखी थी उनके लिए, तो वो अल्लाह ताला ने कम्प्लीट कर दिया, बिमा सबरू, क्योंकि वो जो पूरा उनके ऊपर एक आजमाइश और तकलीफ़ और की कैफियत गुजरी थी, उसमें उनको सब्र करना पड़ा था। तो लिहाजा मुश्किल में जो सब्र करता है, वला तहिनु वला तहज़नु व अंतुमुल आलऊन, तुम ही गालिब होगे इन कुंतुम मोमिनीन, बस ईमान कायम रहना चाहिए, उसके अंदर सब्र की कैफियत रहनी चाहिए। और कॉन्सेप्ट हमने क्या समझा था कि हमें अक्सर नहीं पता होता कि कायनात की अफजल तरीन ख्वातीन में से हमें पता है हज़रत मरियम का अलैहिस्सलाम, हमें पता है हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, हमें पता है हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, ये तीन ख़वातीन। लेकिन हमें नहीं पता, अक्सर नहीं पता होता कि जो चौथी अफजल तरीन ख़ातून है वो कौन है, फिरौन की बीवी हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम। हज़रत आसिया को अल्लाह ताला ने इतना बड़ा मर्तबा और मुकाम दिया, और कुछ रवायात से हमें ये पता चलता है कि हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम जो कि फ़िरौन की बीवी थी, यानी फ़िरौन तो काफिर था, तो वो उससे अल्लाह ने उन्हें पाक किया, और हज़रत मरियम की इस दुनिया में शादी नहीं हुई, निकाह नहीं हुआ, यानी उनका कोई शोहर ही नहीं था। ये दोनों ख़वातीन जन्नत में हज़रत मुहम्मद ख़ातमुन नबीयीन इमामुर रसूल मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज में से होंगी। अल्लाह ताला ने दुनिया में भी उनको मुकाम दिया, फजीलत अता फरमाई, और आखिरत में भी। क्यों? बिमा सबरू, इनका भी यही मामला है कि इनके ऊपर भी ये चीज़ आती है कि सब्र किया था इन्होंने फ़िरौन के जुल्म सितम का इनके ऊपर, और ना सिर्फ सब्र किया था हज़रत आसिया ने, उन्होंने अल्लाह के एक नबी को अल्लाह की तौफीक से बचपन से ही उसके साथ मोहब्बत का, खैर का मामला किया था, परवरिश की थी, और उसको उनको और जब वो उनके साथ मोहब्बत का ऐसा मामला था, देखिए ना, ले पालक बच्चा और उसके साथ मोहब्बत का ऐसा मामला कि उनको पता था कि ये बच्चा जो है ना, ये हक पे, ये गलत बात नहीं करता, अच्छी बात करता है। और जब उन्होंने अल्लाह ताला ने नबूवत से सरफराज फरमाया, तो वो ईमान लाने वालों में से हुई, अपने शोहर को, ज़ालिम शोहर को छोड़ दिया, बल्कि उसके जुल्म इस कदर बर्दाश्त किए कि आप इमेजिन कर सकते हैं, जो पूरी कौम के पैदा होते ही बच्चों को ज़बह कर देता था, खुदाई का दावा था उसका, नऊज़ु बिल्लाह, खुदा कहता था खुद को, तो उसके मजालिम कैसे होंगे? और अपनी बीवी उसकी, वो अगर, यानी उसके कॉन्सेप्ट से तो दुश्मन के साथ मिल गई ना, तो कैसा जुल्म हुआ होगा, आप इमेजिन करें। यानी हम
कुछ रवायात मिलती हैं कि कीलें ठोक दी गई, सांप छोड़ दिए गए, फलां किया ये किया, लेकिन वो अक्सर जैसे वो अर्तुरुल लोग देखते हैं ना, वो कहते हैं यार उसके अंदर बड़ा वायलेंस दिखाया गया। तो मैं अक्सर डिस्कस करता हूँ कि जो एक्चुअल वायलेंस ऑन ग्राउंड हुआ था ना उस वक्त में, वो तो आप वायलेंस दिखा ही नहीं सकते मीडिया पे। ना मैं और आप कोई वो कॉन्सेप्ट देखने का तहम्मुल है हमारे अंदर कि ज़बह करके मुसलमानों को उनकी खोपड़ियों के मीनार बनाए गए, औरतों के रेप हुए, बच्चों को ज़बह कर दिया गया, नेज़ों पर छोटे छोटे बच्चों को, यानी ना अल्फाज उस चीज़ को बयान कर सकते हैं और ना ही वो उसको ड्रामेटाइज किया जा सकता है। तो यही मामला यहाँ पर भी मैं कहूँगा कि जो कुछ हुआ होगा हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम के साथ के वो हम इमेजिन नहीं कर सकते। और फिर अल्लाह ताला ने उनको दुनिया में भी अफजल तरीन ख्वातीन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से हम और हमें बताया भी, और आखरत में भी उन्हें इस कदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह किस कदर मुकाम है हम सबको पता है कि अल्लाह के यहाँ, तो उनकी अजवाज में से हज़रत आसिया होंगी। अच्छा, और फिर क्या हुआ, और क्या चीज़ कॉन्सेप्ट हमें समझ आया था कि अल्लाह ताला अपने वादे हमेशा पूरे करता है। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा के दिल में ये बात डाली थी कि मैं इसको रसूल बनाऊंगा तुम्हारे बेटे को मूसा अलैहिस्सलाम को, और दिल में ये वही के अल्फाज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किए, लेकिन वो नबी तो नहीं थी और नबी तो ख्वातीन होती भी नहीं है, यानी इसका कॉन्सेप्ट ये बनेगा अल्लाह ताला ने दिल में ये कॉन्सेप्ट डाल दिया था, ये बिल्ड कर दिया था उनके दिल में, एम्बेड कर दिया था उनके दिल में, ये यकीन डाल दिया था कि अल्लाह ताला मेरे बेटे को ज़रूर बचाएगा और ये रसूलों में से होंगे। तो फिर अल्लाह ताला ने वो अपना वादा पूरा कर दिखाया, हालांकि कोई सरकमस्टेंसेस नहीं थे। वो तो उस साल में पैदा हुए थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब उन्होंने ज़बह होना होता है बच्चों ने, अल्लाह ताला ने ना सिर्फ उनको बचाया बल्कि वहाँ पाला कि जहाँ कोई चांस ही नहीं था, वो जो बच्चों को कत्ल करने वाले थे, वो जो बनी इसराइल को ज़बह करते थे, वो जो दुश्मन थे जिन्होंने ग़ुलाम बनाया हुआ था उनको, उन्हीं के घरों में, उन्हीं के रिसोर्सेज में, उन्हीं के फैसिलिटीज़ में अल्लाह ने, और क़यामत तक मिसाल बन गई कि फिरौन के घर में मूसा बना। तो अल्लाह ताला अपना वादा पूरा करता है चाहे कोई भी सरकमस्टेंसेस हों या ना हों। और जो अल्लाह ताला ने लिख दिया, जो फैसला कर दिया, वो अल्लाह ताला पूरा करके ही रहता है चाहे कुछ भी हो जाए। नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या दुआ करते थे, हम भी करते हैं रेगुलर हर फर्ज नमाज के बाद, अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा अतैत, अल्लाह जो तूने देना है कोई नहीं रोक सकता, ला मानिया लिमा अतैत वला मुतिया लिमा मनात, और जो तूने मना कर दिया, जो तूने रोक दिया कोई दे ही नहीं सकता, वला यनफाउदल जद्द मिनकल जद्द, और तेरे सामने किसी ताकतवर, किसी असर व रसूख वाले की, किसी हजब नसब वाले का कुछ नहीं चलता, ना दुनिया में ना आखिरत। ये हर नमाज के बाद हम पढ़ते हैं ना, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी मामला था, फर्ज नमाज के बाद पढ़ते थे, अल्लाहुम्मा अंतस्सलाम व मिनकस्सलाम तबारक रब्बना व तआलैता या ज़ल जलाली वल इकराम, अल्लाहुम्मा ला मानिया लिमा अतैत, अल्लाह कोई नहीं रोक सकता जो तूने देना है, वला मुतिया लिमा मनात, और कोई नहीं दे सकता जो तू रोक ले, वला यनफाउदल जद्द मिनकल जद्द, और तेरे आगे किसी असर व रसूख वाले की, किसी हसब नसब वाले का कोई जोर नहीं है, ठीक है, कोई कुछ नहीं, यानी जो अल्लाह ने लिख दिया। और ये तिर्मिज़ी शरीफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यह सही हदीस है, उसमें फरमाया कि हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को गलबन अल्लाह ताला कभी बेशी माफ़ फरमाए कि ऐ बच्चे इहफ़ज़ुल्लाह इहफ़ज़ुल्लाह यहफ़ज़ुक, के इहफ़ज़ुल्लाह तू अल्लाह की हिफाजत कर, यहफ़ज़ुक अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा, अल्लाह की हिफाजत तो हम नहीं कर सकते ना, यानी कि अल्लाह के अहकामात की, अल्लाह के शायर की, अपने ईमान की, अल्लाह के बारे में अपने कॉन्सेप्ट की हिफाजत कर, अल्लाह के ऊपर यकीन रख, इहफ़ज़ुल्लाह यहफ़ज़ुक, तो अल्लाह के ऊपर अपना ईमान महफूज रख, अल्लाह के शायर, अल्लाह के रस्ते में कोशिश उसके ऊपर जमा रहे, यहफ़ज़ुक अल्लाह, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। फिर फरमाया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इहफ़ज़ुल्लाहु, फिर दोबारा यही फरमाया कि तू अपने ईमान की हिफाजत कर, तजीदहु तुजाहक,
तू उसे अपने दाएं बाएं पाएगा, तू उसे अपने आस पास पाएगा। इज़ा सअलता फस अलिल्ला, जब तुझे कुछ चाहिए हो, कुछ मांगना हो तो अल्लाह से मांगा कर। वह इज़ास तानता, और जब मदद मांगनी हो, फस ताइन बिल्ला, तो वही अल्लाह से मांगा कर। यानी कि तू अल्लाह के ऊपर अपने ईमान की हिफाजत कर, अल्लाह तेरी हिफाजत करेगा। तू अल्लाह के ऊपर अपने ईमान की, अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक को मजबूत रख, तू उसे अपने आस पास पाएगा। लिहाजा जब भी कुछ मांगना हो अल्लाह से मांग, और जब भी कोई मदद तलब करनी हो अल्लाह से मदद तलब कर। वालम, ये वाली बात, वालम अन्नल उम्मत लबिजतमअत अला अन यनफऊक बिशैइन लम यनफऊक। और ये बात याद रख, अच्छी तरह ज़हन नशीन कर ले, कि अन्नल उम्मत लबिजतमअत अला अन यनफऊक, कि सारी इंसानियत, सारा मजमा, सारी जमात, सारी उम्मत, सारे लोग जमा हो जाएं कि तुझे अला यनफाऊ का भी शही, तुझे कोई नफ़ा पहुंचा दे। लम यनफाऊक, हरगिज़ हरगिज़ नहीं तुझे नफ़ा पहुंचा सकते। इल्ला बिशही इन कद कतबा, सवाए इसके कि जो अल्लाह ने तेरे लिए लिख दी। कोई भी खैर है वो जो अल्लाह ने लिख दी तेरे लिए, तुझे वही मिलनी है। चाहे सारे जमा हो जाए तुझे कोई फ़ायदा नहीं पहुँचा सकते। फिर आगे फरमाया, वलिज तमाऊ अला यज़ुर्रूक बिशैइन, और अगर ये सारे जमा हो जाए तुझे नुकसान पहुंचाने के लिए, लम यज़ुर्रूक, कोई तुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकते। इल्ला बिशैइन कद कतबा, सवाए इसके के जो अल्लाह ने तेरे लिए लिख दी। कद कतबहुल्लाहु अलैक, आगे क्या फरमाया, रुफ़ियातिल अक़लामु व जफ़तिस सुहफ़, के कलम उठा लिए गए और सफ़े खुश्क हो गए। यानी तकदीर लिख दी गई, सारे के सारे लोग, सारी उम्मत, सारी जमात, सारा ग्रोह, कोई भी आपके ऑपोजिट है, वो सब आपको नफ़ा पहुंचाना चाहें तो कोई नफ़ा नहीं पहुंचा सकते, सिवाय इसके कि जो अल्लाह ने लिख दिया। और सब जमा हो जाएं और आपको नुकसान पहुँचाना चाहें तो कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते, सिवाय इसके कि जो अल्लाह ने लिख दिया। क्यों? रुफ़ियातिल अक़लामु व जफ़तिस सुहफ़, के कलम उठा लिए गए और सफ़े खुश्क हो गए। और हमने देखा है कोई भी सिनेरियो अभी रिसेंट, कि जितनी मर्ज़ी ताकत जमा कर लें, जितना मर्ज़ी असरो रसूख जमा कर लें, उतना ही नुकसान पहुंचा सकते हैं जितना अल्लाह ने लिखा हुआ। और कोई जितना भी फ़ायदा पहुंचाना चाहे कोई नहीं पहुंचा सकता, सिवाय इसके कि जो रिस्क, जो नसीब, जो फ़ायदा हमारे नसीब उसमें लिखा हुआ है। बनी इसराइल का भी यही मामला हुआ है। इतनी बड़ी ताकत थी, हदीस में इसलिए सुना रहा हूँ, इतना बड़ा डिफरेंस था, मतलब वो आज के दौर में इमेजिन करना भी मुश्किल है। यानी मैं अगर कहूँ कि एक सुपर पावर है उसके मुकाबले पाकिस्तान है, नहीं नहीं नहीं, पाकिस्तान इतना भी ज़ईफ़ नहीं है। ऐसे नहीं है कि वो हम जब मर्जी आके मार दे लगा दें हम कुछ कर सकते हैं। कश्मीरी बहुत मजलूम है, नहीं, इतने भी नहीं है, इतने भी नहीं है कि बस वो पैदा होते ही बच्चों को ज़बह कर दें। क्यों? फ़लस्तीनी कुछ ना कुछ हद तक हैं, लेकिन इतने भी नहीं है कि हर बच्चे को पैदा होते ही ज़बह कर दिया जाए। ऐसा पावर डिफरेंस था, और उस वक्त में अल्लाह ताला ने फिर करके दिखाया। और फिर क्या कॉन्सेप्ट पढ़ा था हमने, सूरतुल आराफ़ में है कि वला यहीकुल मकरु सय्यि इल्ला बि अहलिही। अल्लाह का उसूल है, मफहूम उसका ये बनता है कि जो किसी के लिए गड़ा खोदता है वो खुद उसमें गिरता है। ये अल्लाह का उसूल है। वला यहीकुल मकरु सय्यि, कोई साजिश किसी की कामयाब नहीं होती, इल्ला बि अहलिही, वो उसके ऊपर उल्टी पड़ती है हमेशा। ठीक है जी, समझ आ गई बात। तो ये तो कॉन्सेप्ट्स अभी तक हमने रिवाइज़ किए हैं। ये रिवाइज़ के ऊपर टाइम हम इसलिए लगाते हैं कि हम वो नोट्स और वो क्लास और वो तो नहीं ना ले रहे कि फिर क्विज़ हो, और फिर उस तरह जो ऑनलाइन लेंगे उनसे इंशाल्लाह क्विज़ भी होगा, वो सेल्फ अपनी असेसमेंट कर सकेंगे। लेकिन कोशिश यही होती है कि साथ साथ याद होते जाएँ, कॉन्सेप्ट समझ आते जाएँ, रासिख हो जाएँ। मतलब कोई एग्ज़ाम पास करना मकसद नहीं है, असल मकसद यह है कि जो कॉन्सेप्ट है, जो अल्लाह ताला हमसे खिताब फरमा रहा है, जो मतलूब है, इससे सीखना।